हाँ दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोग का फिर से एक नया वीडियो के साथ स्वागत है दोस्तों। तो आज ये हमारे पास नोकिया का 105 मॉडल फ़ोन है, जो कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम है हमारा चार्जिंग जैक का, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें हमारी चार्जिंग जैक टूट चुकी है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आप लोग को इस वीडियो में न्यू चार्जिंग जैक रिप्लेस करके दिखाने वाले हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें दोस्तों। तो चलिए फ़ोन सबसे पहले ओपन कर लेते हैं और उसकी बैटरी भी निकाल लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा नोकिया का 3A1034 मॉडल है, जो कि डबल सिम का फ़ोन है। तो चलिए दोस्तों, ये फ़ोन ओपन कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं। तो इसका मदरबोर्ड निकाल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से इसका मदरबोर्ड निकाल लेते हैं। और मदरबोर्ड निकालने के बाद आप लोग देख सकते हैं, इसमें हमारा बहुत ही डस्ट है। तो इसे क्लीन कर लेते हैं। और इसमें ये हमारी चार्जिंग जैक टूट चुकी है, जो कि हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो आप लोग को दिखाते हैं दोस्तों, किस तरीके से चार्जिंग जैक रिप्लेस किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, ये चार्जिंग जैक अब निकाल लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं, ये हमारी हीट मशीन है, इसे हार्ड गन बोलते हैं। तो चलिए इससे ये चार्जिंग जैक निकाल ले रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें पेस्ट लगा देना है और इस तरीके से